जब यह दोनों डेट पर आए होते हैं तो लड़का उसे अपना कार्ड देकर कहता है कि तुम्हें जो चाहिए तुम खरीद सकती हो। लेकिन लड़की को यह बात बहुत बुरी लगती है। घर पर जब वह अपनी माँ से फोन पर बातें करते हुए खाना खा रही थी तो वह लड़की की शिकायत करने लग जाती है। अगले दिन लड़की शाम के वक्त जब घर पर आती है तो उसकी तबीयत काफी ज्यादा खराब हो जाती। कुछ समय के बाद लड़का इसके पास आता है और कहता है कि तुम्हें मैंने यह कार्ड इसलिए दिया था ताकि तुम अपना इलाज करवा सको। लड़की को पता नहीं था, जिसके बाद वह एक बड़े से अस्पताल में जाती है जहाँ पर एक बड़ा सा शादी का कार्ड उसे मिलता है। लड़का बोलता है कि तुम जल्दी से ठीक हो जाओ, जिसके बाद हम लोग शादी कर लेंगे। दोस्तों, जाने से पहले वीडियो को लाइक करना और जल्दी से सब्सक्राइब करना।